मेरा नाम है सुनील मिश्रा। अरे देसु, ये क्या हो रहा है? जंगल की सारी नदियों का पानी खून सा लाल हो गया है। लगता है हमारी कुलदेवी हमसे नाराज हो गई है। अब हमें उनके कहर से कोई नहीं बचा पाएगा। एक बूढ़े ने नदी का पानी देख रोते हुए बोला। उस बूढ़े की आवाज सुनकर सार्थक ने कहा, नहीं, ये कुलदेवी का कहर नहीं है। किसी ने इस नदी के पानी में जहर मिलाया है। वो लोग केतु नंदन के लोगों को जान से मार देना चाहते हैं। जान से मार देना चाहते हैं? मगर क्यों? हमने किसी का क्या बिगाड़ा है? क्या हो रहा है ये? अधिक जानने के लिए धूमकेतु ऑडियो सीरियल सुनिए।